परिहार किचन में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सब फ्रेंड्स? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको कुछ नई चीज़ बना के दिखाऊंगी जिसको बोलेंगे काढ़ा। काढ़ा हम कब पीते हैं? जब भी हमें कभी खराश होती है, सर्दी जुकाम होता है, तो उसमें हम काढ़ा बना के पीते हैं। तो उसमें हमारे जो गला है उसको बहुत ही राहत मिलती है। तो फ्रेंड्स, चलिए हम शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, हम सिर्फ 2 चीज़ों से बनाएंगे काढ़ा, जिसके लिए हमने 1 कप पानी ले रखा है एक पतीले में, और हमने लिया है 4 काली मिर्च और थोड़ी सी ये हमारी कटी हुई अदरक, जिसको मैंने अच्छी तरीके से धो लिया है और मैंने इसका जो छिलका है वो निकाल लिया है। अभी फ्रेंड्स, हम इसको गैस में रखते हैं। हमारे इस पानी को गैस ऑन करते हैं हम, और अभी इस पतीले को रख देते हैं ऐसे हम। देखिए, हमारा थोड़ा सा पानी गर्म हो जाए, फिर हम उसमें अदरक को और काली मिर्च को कूट के अच्छे से इसमें ऐड करेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, तब तक हम अपनी जो अदरक है इसको हम इस घिसने वाले से घिस के रख लेते हैं। और ये हमारे पास ये जो काली इलायची है, काली मिर्च जो है ये, इसको हम अच्छी तरीके से कूट लेंगे। अगर किसी के पास कूटने वाला हो तो वो कूट सकते हैं, और अगर किसी के पास नहीं हो तो वो बेलन की सहायता से इस कोने से वो कूट सकते हैं, कुछ इस तरीके से। देखिए फ्रेंड्स, मैंने एक हाथ से फ़ोन पकड़ रखा है, इसलिए मैं अच्छे से कर नहीं पा रही हूँ। देखिए कैसे कूट गई है। हमारा अभी पानी भी गर्म होने वाला होगा। देखिए हमारी जो काली मिर्च है बहुत ही अच्छी तरीके से कूट चुकी है। और अभी हम अपने इस अदरक को कद्दूकस कर लेंगे। कद्दूकस करने वाले से हम घिस लेंगे, देखिए इसकी मदद से। और इधर जो हमारा पानी है वो भी अच्छी तरीके से गर्म हो चुका है, बॉयल हो रहा है। तो इसे में हम अपनी जो काली मिर्च है उसको ऐड कर देंगे। काली मिर्च को इसमें हम डाल देते हैं। देखिए फ्रेंड्स, काली मिर्च का कैसे थोड़ा सा कलर आया है, हल्का सा ब्राउनिश टाइप्स। देखिए हमारा जो अदरक है उसको भी मैंने अच्छी तरीके से घिस लिया है, इसको हम ऐड कर देंगे। इसको हम इस तरीके से भी कर सकते हैं। देखिए ये जो है इसको भी मैं ऐसे डाल देंगे इसमें। देखिए कितनी अच्छी तरीके से बॉईल हो रहा है। और इसको हम तब तक बॉईल करेंगे जब तक ये आधा कप ना बचे, ठीक है, ताकि जो हमारा अदरक का जो इसमें पानी है, जूस रहेगा, वो पूरा टेस्ट इसमें आ जाना चाहिए पानी में। तो फ्रेंड्स, इसको थोड़ी देर के लिए हम 2-3 मिनट के लिए इसको हम बॉईल होने देते हैं बॉईल। देखिए हमारा जो पानी है वो थोड़ा कम हो गया है, थोड़ा सा और कम हो जाए फिर हम इसको छान के पिएंगे, एंजॉय करेंगे पी के। देखिए दोस्तों, हमारा जो पानी है बहुत ही अच्छी तरीके से बॉईल हो चुका है, कितना कम हो चुका है। तो देखिए अभी हम इसको बंद कर देंगे गैस की फ्लेम को अपने। अभी हम एक संसी की मदद से या फिर पकड़ की मदद से हम इसको लेंगे, पकड़ेंगे। गरम नहीं पकड़ना, या तो फिर आप कपड़े से भी पकड़ सकते हैं। और अभी हम एक छन्नी लेंगे, छन्नी की मदद से हम इसको छानेंगे। और एक कफ लेंगे, या फिर आपके पास कोई ग्लास हो तो आप ग्लास भी ले सकते हैं। देखिए, तो अभी मैं इसमें ये छन्नी रख के ऐसे छान लूँगी। देखिए ये मैंने छान लिया है अच्छी तरीके से। अब देखिए हमारा जो ये काढ़ा है कितनी अच्छी तरीके से बन के रेडी हो चुका है। आप चाहें तो इसमें शहद भी ऐड कर सकते हैं, नहीं तो फिर आप बिना शहद के भी इसको पी सकते हैं। इसको पीने से हमारे गले में बहुत ही राहत मिलती है। कभी कभी कैसा होता है कि हमारे गले में कफ जम जाता है, तो वो इसको पीने से कफ भी हमारा ठीक रहता है। और जो हमको सर्दी जुकाम होता है उसमें भी हमको बहुत राहत मिलता है, क्योंकि गरम गरम हमको पीना होता है। हल्का सा थोड़ा ठंडा हो जाए तो जैसे हम चाय पीते हैं उसी को हम शिप शिप करके इसको पी लेंगे। और फ्रेंड्स देखिएगा कितना जल्दी इसमें पीने से हमको आराम मिलता है। तो फ्रेंड्स, आप लोग को भी जब भी कभी सर्दी जुकाम खांसी हो तो आप इसको ज़रूर पी लीजिए। और ये आयुर्वेदिक नुस्खा है। इसको हम पीते हैं ना तो बहुत ही ज़्यादा हमको आराम मिलता है फ्रेंड्स। बहुत ही
कम टाइम में अब बहुत ही आसान सी रेसिपी है ये, बना के आप लोग भी ज़रूर ट्राई करिएगा। और अगर आपको ऐसी मेरी वीडियोस और भी चाहिए तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स करिएगा, शेयर करिएगा एंड प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा फ्रेंड्स। थैंक यू, बाय बाय एंड आप इंजॉय करिए।